एक बात कही, बोले गुरुजी हम परमात्मा से कैसे मिले या कैसे जुड़े? बहुत अच्छा लगा सुन करके। गुरुजी उस गोविंद को हम कैसे पाए, राम से कैसे मिले, ये मन उसकी तरफ कैसे मुड़े? देखिए हमारी प्रत्येक इंद्रिय हमें अपनी अपनी ओर खींचती है। आंख कहती है कि अच्छा देखने को मिले, कान कहते हैं अच्छा सुनने को मिले, जबान और जीभ कहती है अच्छा खाने को मिले। प्रत्येक इंद्रिय हमें अपने अपनी ओर खींचती है। अब बेचारा मन क्या करे? तुम परमात्मा को कैसे भजे? देखिए परमपिता परमात्मा ने हमें दो चीजें दी, एक दिया दिमाग, एक दिया दिल। ये दो क्यों दिए? क्या तात्पर्य है? एक दिया हृदय, एक दिया दिमाग। तो कहने का आशय यदि भगवान को पाना है, उस गोविंद को पाना है, मेरे राम को पाना है, तो दिमाग से तो हमें संसार में रहे और दिल से परमात्मा से जुड़े रहे, बस कल्याण हो जाए। क्यों भाई? से देखिए शरीर से हम संसार से भले ही जुड़े रहे, लेकिन आत्मा से परमात्मा से जुड़े रहे, बस जीव का कल्याण निश्चित है। फिर हम ही दशरथ होंगे और हम ही कौशल्या और हमारे ही आंगन में राम खेलेंगे, निश्चित है। बोली जय श्री